अस्सलामुअलैकुम। ये देखें जी, हमारे छोटे उस्ताद जी काम कर रहे हैं और ये हमारे बड़े उस्ताद जी इंडोर अभी काम चल रहा है इंडोरों का। ये इंशाल्लाह अब आपको इधर इंडोर लगे हुए नज़र आएंगे अभी थोड़ी देर में। आप ये देख रहे हैं, ये वो आउटडोर्स है, ठीक है। ये उनके कवर्स हैं, जो भी हमने आउटडोर आपको इंशाल्लाह अभी दिखाएंगे हम। चलें, थैंक यू।